नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिनेश कुमार मेहता। दोस्तों, आज जो हमारे देश की हालात है, हमारे देश के नेताओं के हालात है और ख़ास करके जो मीडिया का हालात है, उस पर मैं दो लाइन आप सबके बीच रखना चाहूँगा, तो अंत तक सुनिएगा ज़रूर। जनता की आवाज़ आज हवा में उड़ रहे हैं, दौलत शोहरत के चाहत में अपना ज़मीर वो बेच रहे हैं। समझ रहे होंगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। आगे है, पढ़ लिख तू बन होशियार, समझ बढ़े तो बड़े विचार, मतलब ज्ञान। आप जर्नलिज्म भी कह सकते हैं। ज्ञानी का आलम तो देखो अपने राह से भटक गए हैं, साहब के जंजीर में जाकर जकड़ गए हैं। पैसे के मोह माया में बंदे जाकर उलझ गए हैं, नींद में सोए हैं, सपनों में खोए हैं। आज है कल है परसों भी होगा, आज है कल है परसों भी होगा, सपने भी टूटेंगे, नींद भी खुल जाएंगे, क्योंकि वक्त का पहिया है भैया, उल्टा तुम पे ही चल जाएगा। जनता का दरबारी करना था काम तुम्हारा, सच को सच झूठ को झूठ साबित करने का था फरमान तुम्हारा। कर लो चाहे जितनी गुलामी, तुमने सांप को पाला है, शायद तुमको पता नहीं है बंदे, सांप तो अपने अंडे को भी बनाता अपना निवाला है। आप सबको पता होगा, सांप अपने अंडे को भी नहीं छोड़ते। कर लो चाहे जितनी मनमानी सत्ता के आर में, कर लो चाहे जितनी मनमानी सत्ता के आर में। जन्म है कर्म है तो मरण भी है, मतलब मौत भी है। सबको तुम झुठला दोगे लेकिन मरण को नहीं, मतलब मौत को नहीं। चकाचौंध में जीते हो, रंग बिरंगी जिंदगी है, सब कुछ यहीं रह जाएगा सिवाय तुम्हारे कर्म के। श्वेत रंग में सब नील हो जाएगा, कीमत क्या तुम लगाओगे। आप सबको पता है दोस्तों, जब मनुष्य अपना अंतिम सफर इस धरती पर पूरा करके जाते हैं तो एक सफ़ेद कपड़ा ही उनके काम आते हैं। जनता की आवाज़ आज हवा में उड़ रहे हैं, दौलत शोहरत के चाहत में अपना ज़मीर वो बेच रहे हैं। इसलिए दोस्तों, कर्म को ही अपना फल समझें, क्योंकि ये कभी व्यर्थ नहीं जाएगा। आप अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और भी इस तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल न्यूज़ फ्राई को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद। मैं दिनेश कुमार।